अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? तो गुड मॉर्निंग। और अभी जो है ना उस्मान ऑफिस गए हैं और मैं अपनी हेल्पर का वेट कर रही थी। टीवी मैंने ऐसे ही लगा लिया, अदरवाइज़ ये है कि टीवी मैं बहुत बहुत ही कम देखती हूँ और ऐसे ही ऑन कर लिया टाइम पास करने के लिए। तो पहले बहुत ज़्यादा देखती थी मसाला टीवी और इस तरह के चैनल, कुकिंग शोज़, लेकिन अब टाइम ही बिल्कुल नहीं मिलता। और आजकल ना हम दोनों, मैं और उस्मान, रात को बिग बॉस देखते हैं और बिग बॉस के सारे सीज़न हमने देखे हैं। मैं तो खैर शुरू से देख रही हूँ, तो मैं बहुत ही शौक़ से देखती हूँ और आजकल हम लोग बहुत इंजॉय कर रहे हैं और आधी सर्दियाँ इसी तरह बहुत अच्छी गुजर जाती हैं इसको देखते हुए। थोड़ा सा रेस्ट करने के बाद मैंने फिर ब्रेकफास्ट बनाया। अभी जो आपको मैं दिखा रही थी बनाते हुए वो मेरी हेल्पर का था। तो रात को मैं नान लेकर आई थी, मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, मैं सुबह को उनको फ्राई करती हूँ, तो वो मैं उसके लिए बना रही थी और अपना भी मैंने हाफ़ ले लिया है। थोड़ा सा ही मैं देसी घी लगाती हूँ या फिर थोड़ा सा ऑयल जो होता है वो स्प्रे कर लेती हूँ। और साथ में ले रही हूँ घर का बना हुआ मक्खन। तो वो भी ऊपर बैठी हुई थी, मैं नीचे बैठी हुई थी, क्योंकि काफ़ी थक जाती हूँ ना, तो फिर मैं नीचे बैठ जाती हूँ। और साथ साथ जी मैंने बैंगन भी रख दिए हैं ताकि ये भी अच्छी तरह से जो हैं वो यहाँ पे रोस्ट हो जाए, फिर इनको मैं पील ऑफ करूँगी। मौसम मौसम था सुहाना, बड़ा मौसम मौसम, मैंने देखा उसे हुआ मैं पागल बस पल भर में। और अभी है शाम का टाइम, मेरी थोड़ी सी आंख लग गई थी और उसके बाद मैं अपना काम कर रही थी जो मेरा होता है अपना। तो ये आप देख सकते हैं, आपको मैं ज़्यादातर यहीं पे मिलूँगी अब इसी तरह काम करते हुए। और हीटर भी निकालना है और उसके साथ सर्दियों के कपड़े भी निकालने हैं, काफ़ी सारे काम करने हैं। मैं वेट कर रही थी कि उस्मान की छुट्टी होगी जिस दिन, उस दिन मैं ये काम करूँगी। तो बस अभी मैं उठी तो थोड़ा सा मेरा दिल चाह रहा था कि मैं चाय बनाऊँ, चाय पीऊँ। और शाम की चाय तो खैर मैं पीती ही पीती हूँ, आपको मैं हमेशा बताती हूँ, बचपन से यही रिवायत आ रही है और हम भी इसी को बरकरार रखे हुए हैं। अच्छा, आज मैंने क्या किया था कि मैंने ना मतलब दोपहर को ही, काफ़ी लेट हो गया था उस टाइम पे, बैंगन रोस्ट कर लिए थे और इस तरह से बहुत इजी रहता है और एक स्मोकी सा जो फ्लेवर आता है भरते में, तो वो बहुत अच्छा लगता है। मैं आज बैंगन का भरता बनाऊंगी। मैंने बस ये काम जल्दी कर लिया था, तो भरता बनाने में तो कोई टाइम इस तरह लगता नहीं है, फ़ौरन से ही बन जाता है। और एक और बात मुझे याद आ गई, कल का जो व्लॉग मैंने आपसे शेयर किया था, कल्चरल वीक वाला, तो उसके लिए तो सबसे पहले बहुत थैंक यू। इतने ज़्यादा माशाल्लाह कमेंट्स आए और इतना अच्छा आप लोगों ने अपना प्यार दिखाया है, तो बहुत बहुत शुक्रिया। और फेस्टिवल का पूछा था, तो फेस्टिवल 24 तक है, 24 लास्ट डे है। तो बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आए थे, तो मैंने सोचा मैं यहाँ पे बता दूँ आप सबको। और बस आटा मैंने गूंद लिया है और बैंगन को जो है मैंने सारे उसके छिलके उतार लिए थे। रोस्टेड होता है तो फ़ौरन ही उतर जाते हैं, पानी में मैं डाल देती हूँ तो बिल्कुल भी कोई एफ़र्ट नहीं लगती, टाइम नहीं लगता, फ़ौरन ही हो जाता है। और अक्सर तो मैं इस तरह से मैश करके फ्रिज में भी रख देती हूँ, तो नेक्स्ट डे भी बना लेती हूँ, या अगर सुबह में ये सारा काम कर लूँ तो रात को बना लेती हूँ। तो बहुत ईजी रहता है, कोई भी प्रॉब्लम, टाइम टेकिंग नहीं है, एफ़र्ट नहीं लगती। और बैंगन का भरता बनाने में तो बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता, क्योंकि मुझे ना अच्छा बहुत लगता है और जिस जिसको अच्छा लगता होगा वो मेरी इस बात से एग्री करेंगे। प्याज वगैरह मसाला मैं बहुत ज़्यादा इसमें नहीं भूनती हूँ, मैं इसी तरह स्लाइसर से जो है वो कभी कुछ चीज़ें बनाऊँ या जल्दी में हूँ या इस तरह से कुछ हो, तो मैं स्लाइसर से हमेशा प्याज वो स्लाइस करके डालती हूँ। और आप अब देख सकते हैं कि ये कितने मज़े के पतले पतले से स्लाइस कट गए हैं। तो मोस्टली जब मैं जल्दी में हूँ या मुझे इस तरह का प्याज चाहिए होता है ना, जब बिल्कुल स्लाइस में बारीक कटा हुआ, तो मैं इसी स्लाइसर से ही काटती हूँ। और अब मैं इसको बनने के लिए रख रही हूँ। मैंने ऑयल डाल लिया, ऑयल मैं हमेशा थोड़ा डालती हूँ, कोशिश करती हूँ जितना थोड़ा हो सके। और ऑयल डालने के बाद थोड़े से ही प्याज पिंक ब्राउन से होंगे, बहुत ज़्यादा नहीं बनाती हूँ,
क्योंकि भरते का जो टेस्ट होता है ना, अक्सर तो कच्चा प्याज भी डालते हैं या कोई तड़का लगाता है इस तरह से बना के, तो बहुत ज़्यादा इसमें तेज़ कलर आ जाता है या प्याज बहुत ब्राउन हो जाए तो इसका टेस्ट बिल्कुल ही ख़त्म हो जाता है। तो इसलिए फिर मैं बहुत ज़्यादा इनको नहीं भूनती हूँ या बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करती हूँ। भरते के अपने टेस्ट को एंजॉय करते हैं जो बहुत अच्छा लगता है। और मसाले मैंने बिल्कुल ही सिंपल डाले हैं, नमक, मिर्च और हल्दी डाली है और कुछ भी ऐसा नहीं डाला। धनिया पाउडर मैं डालती हूँ, खुश्क धनिया जो होता है, लेकिन वो मैं लेकर आई हुई हूँ। अभी मैंने उसको ग्राइंड करना है, मैं घर में ही करती हूँ, डब्बे वाले कोई ऐसे नहीं लेती हूँ। तो बस वो मैंने करने आजकल में इंशाल्लाह ताला उसको भी मैं कर लूँगी। और इसको मैं बस अभी मिक्स करके और ढक के रख दूँगी। ऑलमोस्ट इसको मैं भून चुकी हूँ, बना चुकी हूँ और इसके बाद बस मैं इसमें हरी मिर्चें डालूँगी। और धनिया मुझे बाहर से तोड़ना बिल्कुल भूल गया था और शाम के टाइम या शाम के बाद मैं फिर इन चीज़ों से ज़रा दूर रहती हूँ। मैं फिर बहुत ज़्यादा इनके करीब या इनमें नहीं जाती हूँ, तो धनिया इसलिए मैं फ़्रेश नहीं डाल रही हूँ। फ्रीज़ करके अक्सर मैं इसी इमरजेंसी के लिए स्टॉक रख लेती हूँ, तो अभी मैं फ्रीज़ किया हुआ इसमें डाल रही हूँ। डेफ़िनेटली फ़्रेश की तो अपनी बात होती है, कंपैरिजन तो कोई नहीं है, लेकिन यह है कि ना होने से डालना जो है उससे टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है। और आज भरता माशाल्लाह बहुत अच्छा बना था और हम दोनों को तो वैसे ही बहुत अच्छा लगता है, तो मैं इस तरह से बनाती हूँ। और आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा आपकी रेसिपी क्या है। खाना जैसे ही मैंने रेडी किया तो फ़ौरन ही दराज से मेरे पार्सल आ गए। और आपको मैंने बताया था दराज से मैंने कुछ चीज़ें ऑर्डर की हैं, मेरे काम से रिलेटेड, घर से रिलेटेड भी कुछ है, तो बस वो मुसलसल आ रही हैं। और जैसे ही आती हैं, आई थिंक एक दो चीज़ें रह गई हैं, तो जैसे ही कंप्लीट होती हैं ना, इंशाअल्लाह ताला मैं आपसे सबसे पहले शेयर करूँगी। अलग अलग नहीं कर रही हूँ क्योंकि छोटी छोटी चीज़ें भी हैं, बड़ी भी हैं, तो जैसे ही इकट्ठी आ जाएंगी ना तो मैं एक ही वीडियो में आपसे शेयर कर लूँगी। तो ये भी मैं अभी खोल के देखूँगी, लेकिन आपके साथ मैं इंशाल्लाह शेयर करूँगी एक दो दिन में। तो आप लोग वेट कीजिएगा और बताइएगा जिन जिन के पार्सल आ गए हैं, काफ़ी सारों के पार्सल आने थे, तो जिन जिन के आ गए हैं मुझे ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मैं भी आपसे डेली शेयर करती हूँ, कुछ ना कुछ आ रहा होता है तो डेली आपको दिखा रही होती हूँ मैं। मैं उस्मान का वेट कर रही थी और फाइनली वो ऑफ़िस से आ गए हैं और अभी मैं बस खाना लगाने लगी हूँ। रोटी मैंने बना ली है और जब वो मुझे कॉल करते हैं ना कि मैं निकल रहा हूँ घर के लिए या ऐसा कुछ, पहुँचने वाला हूँ, तो फिर मैं रोटी बना के और हॉट पॉट में रख लेती हूँ। तो वो इतने जल्दी तो टेस्ट भी चेंज नहीं होता और बिल्कुल गर्म रहती है, तो मैं बना लेती हूँ। और हम जब भी भरता बनाते हैं बैंगन का तो उसके साथ हम दही ज़रूर लेते हैं। इसके साथ कम्बिनेशन हमेशा दही का रहता है। और अचार जो मैं लेकर आई थी ना, वो बहुत ही मज़े का है, बहुत ही मज़े का, शिकारपुर का। और सबसे मज़े की बात ये कि इसमें जो है वो सरसों का तेल डला हुआ है, सरसों का जो ऑयल होता है, मस्टर्ड ऑयल, तो उसके साथ हमेशा ऑयल का जो मज़ा होता है ना, वो बिल्कुल ही दोबाला हो जाता है, परफेक्ट हो जाता है। तो अचार बहरहाल ये वाला बहुत अच्छा है, मैंने पहले खाया था, वो थोड़ा सा चेंज था, शिकारपुर का किसी ने गिफ्ट किया था, लेकिन ये वाला जो है ना, ये बहुत ही मज़े का है। और अब आप ये देखें कि मैं खाना खाने के बाद दराज के जितने पार्सल थे और जो कुछ भी ये था, ये सारे सेपरेट कर रही हूँ, क्योंकि मैं पेजेस अलग निकाल लेती हूँ और शॉपर्स को अलग फेंकती हूँ, क्योंकि
आप भी इसी तरह किया करें। एड्रेस लिखा होता है और सब कुछ, तो मैं ऐसे ही नहीं फेंक देती हूँ। मैं इस तरह सोचती हूँ, आई डोंट नो गलत है या ठीक है, लेकिन मैं पेजेस वगैरह और सब निकाल के और फिर इसको इकट्ठे बिन कर दूँगी। मतलब पेजेस को या फाड़ देती हूँ, काट देती हूँ इस तरह से, ताकि एड्रेस जो है वो इसके साथ शो ना हो। और हम लोग अभी मूंगफली खाते हैं, अपना बिग बॉस इंजॉय करते हैं, क्योंकि रात को आ जाता है तो हम नेट पे ही देखते हैं और बहुत इंजॉय करते हैं। तो आपसे इंशाल्लाह ताला कल मुलाकात होती है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, और कमेंट करके बताइएगा किसको मूंगफली अच्छी लगती है। अल्लाह हाफिज़।